पेट ढीला रखिए, ठीक है, पेट फुला के मत रखिए, पूरा एकदम रिलैक्स हम तो कुछ नहीं करते। हाँ, जितना शरीर को ढीला छोड़ेंगे उतना अच्छा होगा आपके लिए। वहाँ सिस्टर होगा। तो खाइए कायची नाही आहे ही. तू गड़बड़ जना रहता है पासो। हाँ कोई बोला तो कहना नहीं। हाँ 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 कोई ना वो गलत बात है। ए वो बात है. तो आखिरी तक से मेंटेन कर सके छी, ये उम्र का आखिरी मेंटेन करे ला चाहवे तो उस स्थिति में नहीं पहुंचे। बाद में खींचते करवट ले लीजिए तो इधर की इधर किधर भी ले लीजिए ना, बात देखिए दोनों साइड करना ही पड़ेगा। थोड़ा इधर एक परिचय वाला शेर है। आप पकड़ लीजिए। इधर सीधा गाड़ी हो लंबा है। आप उसमें रहते हैं मस्जिद में, मौलाना है ना। एक मौलाना जी आया था हमारे पास पाकिस्तान से, एक उसका रिश्तेदार पाकिस्तान से।
नाक बंद रखिए, ठीक है। है पूरा? पकड़ा। और ऐसे पेट के बाद यहाँ आता है। सांस लीजिए। ऑन रेस्ट है सर, हाँ ऑन इससे रेस्ट है।